राधा स्वामी जी। आज हम शुरू करते हैं राधा स्वामी सत्संग व्यास से प्रकाशित पुस्तक जिसका नाम है संत मार्ग। संतों का उपदेश। फरीदा शकर खंड निवात, गुड़ मखियो मांझा दूध, सबे बसतु मीठियाँ, रबना पूजन तुद। बाबा फरीद कहते हैं, शक्कर, खांड, मिश्री, गुड़, शहद, भैंस का दूध, ये सब चीज़ें मीठी हैं, लेकिन हे परमात्मा, इनमें से कोई भी तुझ तक नहीं पहुँचती, यानी तेरी या तेरे नाम की मिठास का मुकाबला नहीं कर सकती। परमात्मा चाहे किसी जाति, महात्मा चाहे किसी जाति, धर्म, देश या समय में क्यों न आए हों, सबका एक ही संदेश और एक ही अनुभव है। वे दुनिया में जाति और धर्म बनाने के लिए नहीं आते, न ही हमें एक दूसरे से लड़ना भिड़ना सिखाने आते हैं, बल्कि वे हमारे अंदर उस मालिक की भक्ति का शौक और प्यार पैदा करने और इस देह के बंधनों से आज़ाद करके हमें मालिक से मिलाने के लिए आते हैं। लेकिन हम दुनिया के जीव ऐसे मालिक के भक्तों और प्यारों के जाने के बाद बहिर्मुखी हो जाते हैं, कर्म कांड में उलझ जाते हैं और उन महात्माओं के असली अनुभव और उपदेश को बिल्कुल भूल जाते हैं। हम उनकी असली शिक्षा और रूहानियत को जातियों और धर्मों के छोटे छोटे दायरों में बंद करने की कोशिश करते हैं और एक दूसरे से लड़ना भिड़ना शुरू कर देते हैं। जिन महात्माओं की शिक्षा सारे संसार के लिए होती है, उनके उपदेश को जब हम छोटे छोटे दायरों में बंद करके कौमों मजहबों की शक्ल देने की कोशिश करते हैं, तो इससे ज़्यादा उन महात्माओं के साथ हम और क्या बेइंसाफ़ी कर सकते हैं। यह सब कुछ हम अपने पेट की खातिर या मान बढ़ाई के लिए करते हैं। अगर हम तंग दिली को छोड़कर किसी भी महात्मा के अनुभव की खोज करें तो पता चलेगा कि हर एक महात्मा का एक ही उपदेश है, एक ही संदेश है। महात्मा हमें समझाते हैं कि सारी रचना है दुनिया, जिसको हम चलती फिरती माया के रूप में देख रहे हैं, यह अपने आप ही पैदा नहीं हुई। इसकी रचना करने वाला कोई ना कोई ज़रूर है। वह कौन है? वह एक परमात्मा है, जिसके हमने अनेक ही नाम अपने प्रेम और प्यार में आकर रखे हुए हैं। यह जो कुछ भी नज़र आ रहा है, इस सब की रचना उस परमात्मा ने की है। हमारी आत्मा उस परमात्मा की अंश है। हम उस सतनाम रूपी समुद्र की बूंदें हैं, उस एक ही सूरज की किरणें हैं। कबीर साहब फरमाते हैं, कहो कबीर यह राम की अंश। तुलसी साहब फरमाते हैं, चौथे महल पुरुष एक स्वामी, जीव अंश भय अंतर्जामी। गोस्वामी तुलसीदास जी भी रामचरितमानस में लिखते हैं, ईश्वर अंश जीव अविनाशी, चेतन अमल सहज सुख राशि। हमारी आत्मा उस एक राम या परमात्मा की अंश है। गुरु नानक साहिब भी यही उपदेश देते हैं, आत्म राम राम आत्म, चीनस गुरु बिचारा। आत्मा के अंदर वह परमात्मा है और परमात्मा के अंदर यह आत्मा है। मिसाल के तौर पर एक
बड़ का पेड़ कितना बड़ा होता है, लेकिन उसका बीज कितना छोटा होता है। अगर कोई हमें समझाने की कोशिश करे कि इस छोटे से बीज के अंदर इतना बड़ा बड़का पेड़ है, तो आसानी से हमारी समझ में नहीं आएगा। लेकिन जब हम उस बीज को ज़मीन में बोते हैं तो वह छोटा सा पौधा बनकर पालन पोषण पाकर कितना बड़ा बड़का पेड़ बन जाता है। फिर हमें पता चलता है कि उस छोटे से बीज में इतना बड़ा बड़का पेड़ है और पेड़ के अंदर बड़का छोटा सा बीज है। इसी तरह गुरु नानक साहिब समझाते हैं कि जब संतों के उपदेश पर चलकर हम अंदर खोज करेंगे, तब हमें पता चल जाएगा कि परमात्मा के अंदर आत्मा है और जिस आत्मा की हमें खोज है वह हमारी आत्मा के अंदर है। कर्म सिद्धांत। हम उस मालिक से बिछुड़कर इस माया के जाल में उलझे हुए हैं। यहाँ आकर हमारी आत्मा ने मन का साथ ले लिया है। हमारा मन इंद्रियों के भोगों, विषय विकारों, शराबों कबाबों, दुनिया के धंधों का आशिक है। हम जो जो कर्म मन के अधीन होकर करते हैं, उसका नतीजा आत्मा को भी भुगतना पड़ता है, क्योंकि आत्मा और मन की गांठ बंधी हुई है। इसीलिए ऋषि मुनियों ने इस दुनिया को कर्म भूमि कहा है। हज़रत मोहम्मद साहिब ने इसे आखिरत परलोक की खेती फरमाया है। उनके वचन हैं, अल दुनिया मजरत उल आखिरत। गोस्वामी तुलसीदास जी रामचरितमानस में कहते हैं, कर्म प्रधान विश्व करे राखा, जो जस करई सो तस फल चाखा। गुरु नानक साहिब फरमाते हैं, ददे दोष किसे दोष, कर्मा आपणिया। जो मैं किया सो मैं पाइया, दोष न दीजिए अवर जना। गुरु अर्जन देव जी इसको कर्मा संदड़ा खेत कहकर बयान करते हैं। इस दुनिया में आकर हम जो जो कर्म करते हैं, अच्छे हों या बुरे, उन सबका नतीजा भुगतने के लिए देह के बंधनों में आना पड़ता है। इसी प्रकार हजरत ईसा ने फरमाया है, मनुष्य जो कुछ बोएगा वही काटेगा। अगर हम खेत में मिर्च बोते हैं तो मिर्च की ही फसल इकट्ठी करने के लिए जाएंगे। अगर कोई आम का पौधा लगाता है तो वह आम के फल खाने का हकदार हो जाता है। अगर हम खेत में मिर्च बोते हैं तो मिर्च की ही फसल इकट्ठी करने के लिए जाएंगे। अगर कोई आम का पौधा लगाता है तो वह आम के फल खाने का हकदार हो जाता है। अगर नेक कर्म करते हैं तो सेठ साहूकार बनकर आ जाएंगे। सी क्लास के कैदी होने के बजाय ए क्लास प्राप्त कर लेंगे। झोंपड़ी से बिस्तर उठाकर महल में जा बिछाएंगे। लोहे की जंजीर उतर जाएंगी और सोने के बंधन चढ़ जाएंगे। ज़्यादा से ज़्यादा हम स्वर्गों या बैकुंठों तक चले जाएंगे। वे भी भोग योनियाँ हैं। उसके बाद फिर हम 84 के जेल खाने में आना पड़ता है। अगर बुरे कर्म करते हैं तो हमारे लिए नरक और 84 हमेशा तैयार रहते हैं। स्वामी जी महाराज फरमाते हैं, कर्म जो जो करेगा तू, वही फिर भोग ना भरना। सहजो भाई कहती हैं, पशु पंछी नर सुर असुर, जलचर कीट पतंग, सबही उत्पत्ति कर्म की, सहजो नाना रंग। क्या राजा, क्या प्रजा, क्या अमीर,
क्या गरीब, क्या औरत, क्या आदमी, हम सब दुनिया के जीव कर्मों के जाल में फंसे हुए हैं। इन कर्मों के कारण जिस जामे में जाकर जन्म लेना पड़ता है, उसमें बैठकर दुख ही दुख, मुसीबतें ही मुसीबतें सहनी पड़ती हैं। उस मालिक से बिछुड़कर किसी भी योनि में हम कभी सुख और शांति प्राप्त नहीं कर सकते। किसी भी योनि की खोज करके देख लें कि क्या उसमें किसी को सुख मिलता है। हर रोज इंसान की खुराक के लिए हजारों तरह के जानवर जीवत किए जाते हैं। किस तरह उनकी गर्दनों पर छुरियां चलाई जाती हैं। क्या हम ऐसे मुर्गी, भेड़ या बकरी के जामे में जाकर सुख प्राप्त कर सकते हैं? हम कभी यह विचार ही नहीं करते कि जिन जानवरों की गर्दनों पर हम जीभ के स्वाद के लिए बेरहमी से छुरियां चला रहे हैं, अगर हमें अपने कर्मों के कारण उन जामों में जाना पड़ेगा और हमारी गर्दन पर छुरियां और कुल्हाड़ियां हों तो हम क्या महसूस करेंगे। कई बार जिस समय डॉक्टर टीका लगाने के लिए पतली सी सुई गर्म करता है तो हमारा शरीर डर से कांपना शुरू कर देता है। हालांकि वह टीका हमारे फायदे के लिए ही होता है। ऊंट के जामे की हालत देखें, किस तरह उस पर बोझ लदा हुआ है और किस तरह आगे नकेल से खींचा जा रहा है। तांगे के घोड़े की हालत हम देखते हैं कि उस पर कितनी सवारियां बैठी हैं और किस तरह उस पर धड़ाधड़ चाबुक पड़ रहे हैं। बैल के जामे के बारे में सोचें, से सारा दिन किसान हल में जोतते हैं। अगर वह थककर गिर भी जाता है तो भी वे लोहे की आर मार मार कर उसे उठाकर फिर उसी तरह हल में चलाएंगे। मतलब यही है कि किसी भी जामे को लेकर देख लें, हर जामे में दुख ही दुख, मुसीबतें ही मुसीबतें दिखाई देती हैं। निचले जामों की हालत तो अलग है। मनुष्य के जामे के बारे में अच्छी तरह विचार करके देख लें, कितने दुख और कितनी मुसीबतें हर रोज उठानी पड़ती हैं। हालांकि इस जामे को सृष्टि का सरताज, टॉप ऑफ द क्रिएशन कहते हैं। ऋषि मुनि इसे नर नारायणी देह कहकर समझाते हैं। मुसलमान फकीर इसे अशरफुल मखलूकात कहकर याद करते हैं और देवी देवता भी इस जामे को तरसते हैं। लेकिन फिर भी इस जामे में बैठकर कोई भी सुख और शांति प्राप्त नहीं कर सकता। कोई बीमारी के हाथों दुखी हो जाता है, कोई बेरोजगारी से तंग आ जाता है, किसी के संतान पैदा नहीं होती, वह दिन रात तड़पता है, तो कईयों को बाल बच्चों ने दुखी कर रखा है। किसी को कर्जा चुकाना है, वह चिंता और फिक्र में सारी रात सो नहीं सकता। किसी को कर्जा वसूल करना है, वह सारा दिन कचहरी में परेशान हो रहा है। हम सर्दी और गर्मी में रोज सड़कों पर कंगालों की हालत देखते हैं कि किस तरह पेट की खातिर वे चिल्ला रहे हैं। इसी तरह अस्पतालों में जाकर बीमारों की चीखें सुनते हैं कि किस प्रकार वे बेचारे दुखी हो रहे हैं। जेल खानों में कैदियों की हालत देखकर पता चलता है कि वे कितना दुख उठा रहे हैं। मतलब यह है कि संसार में जिधर भी नजर डालकर देखें, चारों ओर दुख ही दुख, मुसीबतें ही मुसीबतें नजर आती हैं। कभी भी रेडियो चलाकर या अखबार पढ़कर देख लें, दुनिया में किसी न किसी कौम, मजहब या मुल्क के लड़ाई चलते ही रहते हैं। कितने गरीबों का खून हो रहा है, किस तरह औरतें विधवा हो रही हैं और बच्चे यतीम हो रहे हैं।
जिस दुनिया में यह हालात है कि लोग रोटी कपड़े की खातिर दिन रात भटकते और तड़पते फिरते हैं और रोज़ मौत का डर हमेशा बना रहता है कि पता नहीं किस समय किसके हाथों आ जाएं, उस नगरी के अंदर हम सुख और शांति कैसे प्राप्त कर सकते हैं। गुरु नानक साहब का कथन है, नानक दुखिया सब संसार। रामचरितमानस में गोस्वामी तुलसीदास जी कहते हैं, सकल जीव जग दीन दुखारी। अगर मनुष्य के जामे में आकर भी हम इस संसार में सुख और शांति प्राप्त नहीं कर सकते तो फिर और किस जामे में प्राप्त कर सकेंगे। महात्मा उपदेश देते हैं कि इस दुनिया में कभी किसी को हमेशा के लिए सुख और शांति नहीं मिल सकती, क्योंकि यह दुनिया सुख और दुख का घर है, पुण्य और पाप की नगरी है। हम अपने पुण्य और पापों के कारण यहाँ आकर सुख और दुख भुगतते रहते हैं। अच्छी तरह दुनिया में खोज करके देख लो, कोई शख्स ऐसा नहीं मिलेगा जिसे इस शरीर में बैठकर सुख ही सुख मिलते हों, कभी दुखों का सामना न करना पड़ा हो, या किसी को दुख ही दुख मिलते हों, कभी सुख की सांस न आई हो। देखने में आता है कि अगर 10 दिन सुख के मिलते हैं तो फिर दुखों का सामना करना पड़ता है, और अगर 10 दिन दुख के भुगतते हैं तो फिर थोड़े बहुत सुख के श्वास आ जाते हैं। जितने भी दुख हमें भुगतने पड़ते हैं वे हमारे पिछले जन्मों में किए हुए पापों का नतीजा है, और जो भी सुख की सांसें आ रही हैं वो हमारे पिछले जन्मों के पुण्य के कारण हैं। जब पुण्य और पाप इकट्ठे होते हैं तब हमें इंसान का जामा मिलता है, जिसमें बैठकर हम उन पुण्यों और पापों का हिसाब दे रहे हैं। अगर हमारे सिर्फ पुण्य होते तो हम स्वर्गों में पहुंच जाते, और अगर सिर्फ पाप होते तो हम नरकों में सजा भुगत रहे होते। किसी के ज़्यादा पुण्य और थोड़े पाप हैं तो वह ज़्यादा सुखी और कम दुखी नजर आता है। किसी का पापों का बोझ ज़्यादा हो जाता है और पुण्यों का कम, तो वह ज़्यादा दुखी और कम सुखी। यही कारण है कि इस दुनिया में अमीरी, गरीबी, बीमारी, तंदुरुस्ती, ऊंच नीच दिखाई देती है, क्योंकि हर जीव यहाँ अपने पिछले जन्मों के कारण है। इस जन्म में तो हर कोई प्रारब्ध के मीठे या कड़वे फल ही खा रहा है। राधा स्वामी जी।